मुझे नहीं पता था कि ये सबको इतना ज़्यादा पसंद आएगा कि ये कम पड़ जाएगा, और इसे बनाने के लिए ज़्यादा सामान भी नहीं लगता और ये बनते हैं सुपर क्रिस्पी एंड डिलिशियस। बस आलू को कर लेंगे चॉप और बढ़िया से बॉईल कर लेंगे। देन मैश कर ऐड कर लेंगे कॉर्नफ्लावर, थोड़ा सा नमक, ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक्स, पेरी पेरी मसाला, फ्रेश धनिया। देन डो को ऐड कर लेंगे जिपलॉक बैग में, रोल कर कट कर लेंगे। फिर बनाएंगे स्लरी, जिसके लिए लेंगे मैदा, कॉर्नफ्लावर, नमक, ब्लैक पेपर, पानी। फ्राइज को डिप कर लेंगे स्लरी में, देन ब्रेड क्रम्स में और बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। सो ट्राई ज़रूर से करना।